तो अगर आप भी YouTube पे शॉर्ट अपलोड करने जा रहे हो और आपका भी साउंड म्यूट हो जा रहा है, तो दोस्तों इसी के बारे में बात करने वाले हैं हम लोग कि आखिर जैसा आपके साथ क्यों हो रहा है और कब तक होगा ये चीज़, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल पलामू ज्ञान में आपका। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे विनती है कि दोस्तों वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात कर लेते हैं कि आपका वीडियो अपलोड करते समय क्या हो रहा है। देखिए साइड में हम वीडियो अपलोड करने जब जाते हैं, जाने के बाद देख सकते हैं मेरा साउंड ही म्यूट हो जा रहा है और आपका ऑप्शन सिर्फ आ रहा है साउंड। यूट्यूब का जो म्यूजिक है उसको लगा सकते हैं, जो पहले से साउंड है वीडियो में वो नहीं बज रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? तो दोस्तों आपको पता है कि जब भी यूट्यूब कुछ भी अपडेट करता है तो कुछ ना कुछ चेंजेस करता है अपने यूट्यूब में। तो दोस्तों वही उसी कारण ये प्रॉब्लम आ रहा है सब भाइयों को, क्योंकि कुछ गलती हो गया है यूट्यूब से, उसके कारण म्यूट हो गया है और म्यूट हो गया है। तो दोस्तों अब आपको इंतज़ार करना है अगले अपडेट के तक। अगला अपडेट जब तक नहीं आएगा तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा और अपडेट के आने के बाद ही ये प्रॉब्लम आपको सॉल्व देखने को मिलेगा। तब तक के लिए आपको इंतज़ार करना है यूट्यूब कब अपडेट करता है। अब क्योंकि हम भी अपने चैनल को जब यूट्यूब को अपडेट किए प्ले स्टोर में जाके, उसके बाद से ही मेरा साउंड म्यूट हो रहा है। पहले से मेरा साउंड म्यूट नहीं हो रहा था। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा सारा कुछ। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।